नमस्कार दर्शक बंधु। हाँ, आजिकार टॉपिक हूँ कैमेरा बैटरी रिप्लेसमेंट। देखो एटा मोर प्रायोरिटी नुहे जमतीका जो कम कर कैमेरा बैटरी रिप्लेसमेंट जो देखा वीडियोटा बिकज जो खाली गोटे ग्रोसरी स्टोर रे खाली ग्रोसरी आइटम न था बहुत सारा आइटम थाए आ सेमतिका मु डेडिकेटली जो इलेक्ट्रिक व्हीकल ऊपर जो सर्विस काम करे ता सहित एडिशनाली जो बाकी अच्छा भाई माने या पाखे जो रिलेटिव माने अच्छा बहुत सारा जिन धरिक पलि आसती भाई एटा करदे एटा करदे सेटा करदे तो এটা एक्चुअली वीडियो बनवा रीजन हूँ मुझे थर्ड टाइम करुच्ची अलरेडी दीटा कर सारी थर्ड टाइम करुच्ची भाविली आर वीडियोटा बनईदेवी मे बी ए बेनिफिट आपको मिल पारे जो मैंने कैमेरा यूज करुँच कैमेरा उपर डेडिकेटली मोर जीरो नॉलेज बेसिकली मुझे तीन कंपनी जानती कैनन निकन एंड सोनी ये बैटेरी कहार भी लगुच कौ कैमेरार कौ माने आपणकर जो मॉडल नंबर थाए समथिंग तो कहार लगुच तो आइडिया ना बट फास्ट टाइम एक्चुअली भाई जने आनिकी गोटे कैमेरा मत बैटेरी रिप्लेस करने कहले आम आफ्टर मार्केट रे जो मिलूँ जो बैटेरी आम ओरिजिनल किनला बेलू बेसी कॉस्टली पड़ुछि सो आम जो कहती गोटे अलग कंपनी रे सेल किनिकी आम यूज करूँ तो से आमको प्राइस कम पड़े तो सी किनिकी रेगुलरली यूज करती मे बी किसी टाइम सर्किल थी या जो फ्लाशिंग यूज करुवे जहाँपाई भी यूज करुवे XYZ तो काम चली जाए तो फास्ट टाइम से पचारे कौन बैटेरी रिप्लेसमेंट हो पार कि नहीं तो मुझे हाँ आने तो देखीदे ट्राए करना देन बैटेरी रिप्लेसमेंट करके दुईटा पीस मुझे दुईटा सेट देली तो सी 3 नंबर जो जो वीडियोटा बनाऊँ तो नहीं आसिले तो कहले जो बैटेरीटा रिप्लेसमेंट कर तो दुईटा जो कॉल आसे से मोर हो जाऊँगी आज जो फास्ट मुझे किनी नुआ से सिंगल कॉल मोर सरी जाऊला कॉल मीन थिला जे गोटे सिंगल मैरेज हो कि सिंगल किसी फंक्शन ले कैमेरा जो बैटेरीटा सरी जाए पुणी नेक्स्ट बैटेरी से यूज करती डबल या ट्रिपल बैटेरी रखुवे तो से कहले कि मु डबल जो कॉल मु यूज करी या आर कैपेसिटी भल अच्छी बोली देन से थर्ड बैटेरी नहीं आसिले तो भाविली डेडिकेटली आप वीडियो बने कि देखेदेवी कि बैटेरी रिप्लेसमेंट हो भी पारुछि कैमेरा रे मो पाई पर्टिकुलरली कैमेरा बैटेरी रिप्लेस करवा या लैपटॉप बैटेरी रिप्लेस करवा बहुत इजी हो कहीं मो पाखे सब इक्विपमेंट अलरेडी सेटअप अच्छी रीजन हूँ मुझे अलरेडी इलेक्ट्रिक व्हीकल जो सेटअप रखी से सेटअप ही मोर सब हो जो निकल स्ट्रिप अच्छी एवरी पार्ट्स जो लगे गोटे बैटेरी रिप्लेस करने या बैटेरी को गोटे बनवाई तो 90% पार्ट्स मो पाखे अवेलेबल अच्छी गोटे बैटेरी को बनवाई बाकी रहा जदि एग्जांपल कैमेरा बैटेरी BMS को नेबी मे बी BMS मत मार्केट न मिल पारे या शेप एंड साइज बहुत डिफरेंट थी आप बेसी डिस्कस करें कारण आप नॉलेज ही ना BMS कौटी मिलूँ कौन मिलूँ जो मैंने डेडिकेटेडली आपको रिप्लेस करुवे या कैमेरा बैटेरी को काम करुवे रिपेयरिंग करुवे पाखे से BMS अवेलेबल रोथे या जना थी कि कौ मार्केट रे अवेलेबल अच्छी कौटू से किनीपारे बट मो पाखे नॉलेज ना एंड स्पेसिफिकली वीडियो देखिए जब आप भावुए कि कैमेरा बैटेरी रिप्लेस करने मत फोन करने चाहूँगी या मैं रिप्लेस कर देवाई चाहूँगी तो काइंडली कॉल करतुनि कारण यहाँ मो प्रायोरिटी नुहे मो प्रायोरिटी अलग जिनस अच्छे बस मुझे देखा चाहूँगी कि जो मैंने रिप्लेस करूँ या जो मैंने लोकल मार्केट अच्छा से मैंने चाहिए रिप्लेस करेंगे कि बहुत बड़ डिफिकल्ट पार्ट नुहे बैटेरी उपर स्लाइट नॉलेज थी दरकार स्पॉट होल्डिंग या बैटेरी बनवार स्लाइट नॉलेज थे भी आप आराम से गोटे बैटेरी को बनई पारे बट आपको चूज करा पड़ो जो लिथियम आयन बैटेरी को आप यूज कर कैमेरा बैटेरी हो लैपटॉप बैटेरी हो XYZ जो बैटेरी भी हो जो आपंकर सेगमेंट हो जो बैटेरी रिप्लेसमेंट करूँ वन ऑफ द बेस्ट सेल लगातु जो अवेलेबल रोचे मार्केट में जो कि आपंकर जो आउटपुट अच्छी बेस्ट मिल पार जो लॉन्जिविटी अच्छी ताकू भी बेस्ट आपको मिल पार गोटे स्मॉल एग्जांपल जो ACDC बल्ब रोचे जो आपंकर करेन्ट चलीगला जो गोटे सिंगल बल्ब आसूँ LED बल्ब करेन्ट गला भी 3-4 घंटा जले मे बी गोटे ब्रांडेड जदि आप किणुंट XYZ कंपनी जमी हावेल्स हो या विप्रो हो ब्रांडेड किणुंट मे बी कस्टिंग थी 400 या 450 to 500 से करेन्ट चलीगला एप्रोक्सीमेटली 4 घंटा पाखापाखि जलुव मे बी जो क्लेम रोचे सेम टाइप रे जदि आपंकर चाइना रू जो चाइना सेगमेंट आसूँ जो लोकल मार्केट में मिलूँ 250-200 रुपीस जो ACDC बल्ब से करेन्ट चलला 2 to 2.5 जो 2.5 घंटा पाखापाखि चले तो सेम गोटे बल्ब मो पाक गोटे फ्रेंड नहीं आसला कि तार बैटेरी चेंज करने मो सेम जो बैटेरी मु
यूज करे जो गाड़ी ताकू ही पकई दी सी भी खुश था कारण से सेम 4 घंटा पाखापाखि चलूला तो सिंपल कॉन्सेप्ट है कि आप जो सेल भी यूज करूँ लोकल मार्केट आणतु या ऑनलाइन आणतु आप वन ऑफ द बेस्ट सेल यूज करूँ जो कि आप आउटपुटा प्रॉपर मिल पार जो आप कंप्लेन आसबनी आ तार साइकेल जो अच्छी से भी प्रॉपर थी देन लास्टली बैटरी उपरू टी आसवा नॉर्मली 2S BMS लगी देन डाटा भी गोटे मझीर सेगमेंट जाइए यार 2S BMS डाटा जाऊँगी मैंने मे बी आप कैमेरा किसी सेगमेंट थी एक्सवाइज थी नॉलेज ना ये प्रॉपर नॉलेज ना मुझे ऑलरेडी उठेनी बैटरी उपर स्मॉल नॉलेज अच्छी BMS उपर अच्छी बट आर बहुत सारा भेराइटी आसूँ लाइफ में BMS बहुत सारा भेराइटी आसूँ कौन कौ बैटरी यूज होते आउटपुट हवा दरकार सेटा सब जो मैंने बनाऊँ जो डिवाइस आप यूज कर मार्केट में कैमेरा हो लैपटॉप हो या तापाई डेडिकेटेडली से बैटरी को डिजाइन कराई था सो तापाई डेडिकेटेडली BMS भी डिजाइन हुए तापाई जो सॉकेट थाए सी भी डिजाइन हुए सो आप रिप्लेस करने चाहिए निजपाई लोकल मार्केट में जाकि आप सेल को देदेवे या क्या जब सेल अरेंज करी जो मैंने इलेक्ट्रोनिक्स काम कर भी जब देदेवे से खोलिक आराम से मे बी आराम से करदे पारे किसी एत बड़ भास्ट नॉलेज नुहे जेटा करें एंड लास्ट में जब मो वीडियो आप पसंद लगुच लाइक करूँ शेयर करूँ सब्सक्राइब करूँ वीडियो शेष पर्यटन देखा आप बहुत बहुत धन्यवाद।